देखते थे मैं बोला रहेगा चाची चाची वो देखो कैसे तैयार आ गए वाला ओ चप्पा वो मेरा फोन खराब हो गया, टूट गया, बंद हो गया। देखो नहीं ये तो अभी दूसरा एक पुराना पड़ा था सोना के पास, तो वो लेके आई है ऑफिस से मांग के काम चलाओ। मैं तो अब हफ्ते 10 दिन हो गए फोन खराब हुआ। और अभी भी आया था ये आपका याद होगा, तो मैं मुझे भैया का फोन आया था, तो मैं खाना खा लो। ऐसे नाना खा रहा है मजे से ठीक करें। आओ चला पे गया बच्चा चुप आए बताऊं जिसमें ये फोन अभी हुआ है उसमें आवाज ना खराब है, अभी साइड में हाथ से बच्चे को दे देंगे तो आवाज बंद हो जाती है, आवाज नहीं करता है। चला ऊपर से कूद ऊपर से कूद रहे हम ऐसे कूदेंगे। वैसे आपका आया है तो आपका देखो ऐसे छाप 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 पकड़म पकड़ाई खेल रहा है। देख मैं कैसे कूद रहा है। थोड़ा जूम करो ना, देखो बंदा बचा दो, बंदे को चोर लगा दो। जमाने हो जूम कर दो थोड़ा, टच में नहीं आ रहा। जूम कर दो तेज जूम। कूदेगा दे चल चल खाना खा चल चल चला रहा था बल्कि में गए सामने गए सामने से कहता है घूम पा रहा है पलस्तर करा है कच्चा पैर पैर ऊपर तक करा है घुटने के नीचे पंजे पे है ना। हाँ वहाँ पे बताया आपका आया था संगल दिया भी गई।